हेलो गाइस, वेलकम माय न्यू ब्लॉग। अब चल रहे हैं आगे के लिए आपको नई सीन दिखाने। और गाइस, वीडियो बढ़िया लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब ये देखो गोला 22 किलोमीटर था। देखो भाई, ये देखो गाइस, खेतों में पानी लग रहा है। हेलो भाई लोगों, नया ब्लॉग है, आप लोग बहुत सारा प्यार देना जो आगे के लिए मोनेटाइज हो जाए मेरा चैनल, और मैं भी बनाने के लिए मोनेटाइज हो जाऊं। ये देखो गाइस, गाइस इधर जाले बहुत मस्त मस्त हैं। ये सीधा रूट जा रहा है जाले के लिए। ये देखो, मौसम है ठंडा सा, मैं बादलों की सीन ही अलग है भाई लोग।
गाइस यहाँ का ये पुल, यहाँ कभी कभी शूटिंग होती है मूवी की। अब तो आप लोगों को इस पे जुड़े हैं, अब तो आप लोगों को शूटिंग भी दिखाएंगे। बहुत ज्यादा होती है, ये पुल बहुत शानदार है। बहुत बहुत दूर के लोग देखने इसे मौसम है, इतना खूबसूरत मौसम है, कितनी भी तारीफ करूं कमी है। ये भाई लोग चौकी है। ये गांव आ गया है, गांव बहुत खूबसूरत है। ये देखो गाइस, गुरुद्वारा आ गया है। बहुत खूबसूरत गुरुद्वारा है। इसकी भीतर की सीन आप देख ही नहीं सकते।